अस्सलाम वालेकुम। विलेज प्राइड गोट फार्म में खुशामदी। गुज़िश्ता रोज़ हमने अपने एक करीबी इलाके में जदीद गोट एंड कैटल फार्म का दौरा किया। हमारे इस दौरे का मकसद गोट फार्मर के रवाबित को बढ़ाना और एक दूसरे के तजर्बात को आपस में शेयर करना है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आइंदा वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।